हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कुट करने के बाद बाइट निकलेगा या ब्लू? जिनको लगता है इसके अंदर बाइट निकलेगा वह लोग लाइक करके और कमेंट में बी लिखें, और जिनको लगता है इसके अंदर ब्लू है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में एस लिखें। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। लेकिन यह देखने से पहले दोस्तों, बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। ये बाइट था जिसका जवाब सही है, कमेंट कीजिए।